Okay, good morning everybody. So in today's class we will be learning about 10 new English words which you should start using in 2021. Right, students, आमे सबु प्रकार रो जिनसो almost cover up करी सारी छू जेटा मु लास्ट क्लास रे भी कही थी ली आमे conversation जानी सारी छू आमे रागिला बेले कौन कौन sentence आमे use करू सेवड़ा जानी सारी छू new a conversation between a doctor and a nurse a shopkeeper I guess shopkeeper and a like a customer जोटा की मु verbally तुमको कही छी आहुरी बहुत tips and tricks जोटा रे तुमे daily use रे केमती words use करी बा जमती की WhatsApp रे कथा हबा English रे सबु प्रकार रो almost we have covered everything. Now it is the time that we will little level up jada kuha jae ni level up amuko out ke upar ku chadibar achi. Okay, when you start reading in a school, what is the first standard you go for? You go for nursery. Tumko 3 barsha nursery re thau ki kg 1 re jao standard 1 re jao na sabu din 2-3 barsha gute class re thau samti hue ni na, right? So same will happen with our course. That is, we will slowly level up. Amku nije nije upur ku level up re nabar achi. Ajika class re mu tumku kichi 10ta new English ro words kahibi jota amku use karinaba katha 2021 sudha. Okay, because sabu bele punna dhangara jodi mu English kahibi tahale seta kon hobo sunya ku bi kharap lagibo au kon सुने को खराब लगी माने बट तमे बोर हे जीव गुटे जिंस डेली जदी घरे इफ एवरीडे योर मदर इज कुकिंग दाल एंड राइस एंड भाजी राइट एंड गिविंग इट टू यू विल यू बी सैटिस्फाइड कंटीन्यूअसली 5 दिन तमे कोन दाल भाजी आउ भात खाई पारि इज इट पॉसिबल फॉर एनीबॉडी नो इट इज नॉट पॉसिबल व्हेन इट इज नॉट पॉसिबल व्हाट विल हैपन यू विल गो टू योर मदर एंड यू विल टेल दैट मम्मी टुडेज लंच वाज ओके See, tomorrow you have to make fish or chicken or egg or else I won't eat. Mu to khaibi ni au. This is the most common thing we say generally at home. When a thing like when a food is cooked for more than 2-3 days consecutively, that is repeatedly, what we say to our mother, we say that, see, it's enough. Don't cook that bhaji again for the next 1 week. Or else I'll not eat at home. Mu ghare khai bhi nahi. Right? Thik same parika jodi daily mu same jinso tumko kahibi. Ame uparaku jibba nahi. We will not level up. What will happen? Aaj mu class koraku mood nahi. Madam to say same kotha kahibe. Isn't it? So we have to change. We have to level up. Amku kichi nua jinso dhire dhire sikhibaro achi. Right? So in the today's class, we will be discussing 10 new English words which are almost into use, but we have to know what is the meaning of it and where to use it. Okay, so see the first word, as you can see, I have already written for you. It is written as whatevs. Whatevs. Okay, what is the meaning of whatevs? Ame jo whatever kouchu, whatever. Jemti ki, see, if you don't listen to me, do whatever you want. See, if you don't listen to me, do whatever you want. तू जो देख मौको था ना सुनी बहुत कुछ जहाँ इच्छा कर. ठीक अच्छी. Same word टक हमें replace करी कि whatevs भी हमें कोही बा ता आरंभ करी बा कथा. You can replace the word whatever with whatevs. Okay. So what is the sentence? Sentence is example करी कि लिखी दो ची. I don't like you anymore whatevs bye I don't like you anymore whatevs bye I don't like you anymore whatever bye सेटा को मु रिप्लेस करली कोन आई डोंट लाइक यू एनी मोर व्हाटइव्स बाय व्हाटइव्स को काहे कि मु एक्सक्लेमेशन मार्क भितरे रखली बिकॉज़ एटा गुटे मझरे जे तुम यूज करू छी एंड इट इज एक्सप्रेसिंग समथिंग दैट इज द रीजन आई हैव केप्ट इट इन एक्सक्लेमेटरी मार्क जस्ट टू मेक यू अंडरस्टैंड. ठीक अछि तमे कहिले बेले एमति रहिबनी बिकॉज़ जनरली छुआ मानकर गुटे गुटे जिंसो थाए व्हेन यू स्पीक अप. ओके, देयर इज अ कांसेप्ट दैट इफ यू हैव अ फुल स्टॉप दैट मींस दैट you have to wait for 3 seconds. If there is a comma,
you have to wait for half a second. If there is a exclamation mark, then you wait, like then you wait for a half, then you wait for a half second, yes or no? So when you use this word, which is inside inverted comma, just to make you understand, as it is expressing something, I have used this is inverted comma, right? So what was our word? Our word was what ifs. What is its substitute? Whatever. Jota me amo daily life re use kori thau, taku ame replace koribu kichu gote nua deki. Replace kori kon koribu? What ifs. Thik achi kichu nua lagibo shunibaku and it sounds good. Gote jinso chua amane sobole mone rakhibo that whenever you speak English, it happens ki ye jodi gote nua word koi douchi, amku lage kon? Ye bohut janichi, bohut kichu janichi, bohut katha janichi, bohut patha padichi English re sobu kichu jana. But सेठ कौन करे से ट्रिक टा यूज कर दिए कौन ट्रिक टा यूज करे जे से किछि पुन्ना वर्ड्स को नुआ वर्ड्स रे रिप्लेस कर दिए जा फल रे हमकु लागे जे वाओ शी और ही इज ऑसम ताकु बहुत भलो इंग्लिश कहि आसे मु तो सेति की कहि पारुनी बट सेठ ट्रिक टा या खेल दिए जे से पुन्ना वर्ड टा को न्यू वर्ड रे रिप्लेस करे सेम जिंस हम आज सिखु छु फर्स्ट सब जिंस सेमति सब वर्ड्स जोड सेमति नाही रिप्लेसमेंट नाही गुटे वर्ड अच्छे जोटा मु पाइली एबे हमें नेक्स्ट क्लास से आउ भी किछि हमते वर्ड्स डिस्कशन करबा जोटा के रिप्लेस होबो एटा हम रिप्लेस करिबु कोन व्हाटएवर को व्हाट इफ्स करिके सेंटेंस कोन थिला आई डोंट लाइक यू एनीमोर व्हाट इफ्स बाय मो एक्सप्रेशन ता देखो आई डोंट लाइक यू एनीमोर व्हाट इफ्स बाय ठीक अछि आई डोंट लाइक यू एनीमोर व्हाटएवर बाय दुटा कथा बुझी पालो नाउ कमिंग टू द सेकंड वर्ड राइट देखो छुआ माने अमर सेकंड वर्ड होची अमर सेकंड वर्ड होची क्रिंज राइट हाउ विल यू प्रोनाउंस इट क्रिंज व्हाट इज द स्पेलिंग सी एच आर आई एन जी ई व्हाट इज द मीनिंग ऑफ क्रिंज द मीनिंग ऑफ क्रिंज इज फीलिंग अशेम्ड और एम्बैरेस्ड अबाउट व्हाट समवन इज डूइंग और सेइंग समस्तन को आगरे आउथरे कोची स्पेलिंग टा होची सी एच आर आई एन जी ओके एंड इट इज प्रोनाउंस्ड एज क्रिंज राइट क्रिंज व्हाट इज द मीनिंग फीलिंग अशेम्ड और एम्बैरेस्ड अबाउट व्हाट समवन इज डूइंग और सेइंग ठीक अछि तमे पूरा क्लास रे बसो यू आर सिटिंग इन अ एंटायर फुल स्ट्रेंथ क्लास ओके यू स्टूड अप टू गिव अ आंसर फॉर अ पर्टिकुलर क्वेश्चन ओके यू स्टूड अप टू आंसर फॉर अ पर्टिकुलर क्वेश्चन एंड what happened is when you started telling answer to your teacher at that time you fumbled tumko lajja lagila tumhe embarrass he galo e bhagwan mu ette barsha paduchi english mu katha kahila bele mu pati ta amti lagi gala samaste hasi thibe ehe lajja lagila mota samastanka agare mu kal to class asibini mu absent kali bujhi hala ei situation ta ku ame cringe bali kahibu माने होची लाजुक हेजबा समस्तक सामना रे शर्मिंदा जोटा हिंदी रे कोवे शर्मिंदा माने हमको बहुत इंसल्टिंग काइंड ऑफ फील हला ठीक अछि आउ तोरे कोच एग्जांपल टा फॉर एग्जांपल तुमे तुम्हारा फुल स्ट्रेंथ यू आर सिटिंग ना फुल स्ट्रेंथ क्लास राइट योर टीचर हैज मेड यू टू स्टूड अप एंड आंसर अ पर्टिकुलर क्वेश्चन यू नो द आंसर ऑफ द पर्टिकुलर क्वेश्चन एंड यू स्टार्टेड जस्ट आंसरिंग द क्वेश्चन एट दैट टाइम व्हाट हैपेंड यू फंबल्ड माने तुम पाटीटा लागी गला व्हाट विल हैपन इफ समथिंग लाइक दैट हैपेंस तुम पाटी लागी गला तुम कोन भाबिबो ए हे समस्त को सामने रे म पाटी लागी गला कोन हैला हे भगवान मु काली पाखरु क्लास आसीबिनी मु एब्सेंट कली ए जो सिचुएशन टा तुम एम्बैरेस फील करलो तुम यू फेल्ट अशेम्ड दिस सिचुएशन इज नोन एज व्हाट क्रिंज व्हाट क्रिंज व्हाट इज द मीनिंग feeling ashamed or embarrassed about what someone is doing or
saying. Correct. What will be the sentence? See, students. Sentence to hobo. His brother was dancing with one of his friend, comma, he couldn't देखा जाऊचे he couldn't do anything but cringe. He couldn't help भी लिखी देले चोड़ी do anything को help लिखी दोचे. भल्लो भावरे छुआ मने मो कथा टाकु try to understand what I'm telling, okay? So the sentence which I made with the word cringe, as we all know, the meaning of cringe is to feel embarrassed or ashamed of something about someone is doing or telling. ठीक हो ची? लाजू कोलिया हेज़बा, लाजू की तो हेज़बा insulted हेज़बा, right? Insulted है कि जो shamefulness टाइम अभी तेरे आसे, इसे लोगों cringe बोली कुआ हुआ है, right? तो आमे sentence कौन use कर लूँ? His brother was dancing with one of his friend. He couldn't help but cringe. तारो सांगोटा कौन कला? Sorry, ता भाई कौन कला? तारो उटे सांगो संगरे नाचु थुला सियाओ किच्छी कोरी पाला नहीं, बट से लाजू कोई गला जब ये भगवान लास्ट को याकु केही मिल लानी मोरे सांगो संगरे नाचु ची. बुझे ला? लास्ट को याकु केही मिल लानी ये मोरे सांगो संगरे नाचु ची. Oh God. बुझे ला? लास्ट को ता भाई देखो तारो उटे फ्रेंड संगरे नाचु ची. सी किछि करि पालानी बट से लाजू कोलिया हे गला हे भगवान याको के मिललेनी मोरी संग संग रे नाचुची लास्ट को ए सिचुएशन टाकु हमें क्रिंज बोली कहि थाउ. गॉट माय पॉइंट? आई होप ए दीटा जिंसो तुमको बुझी आस्थिबो. नाउ वी विल प्रोसीड विद द थर्ड एंड फोर्थ सेंटेंस, राइट? Coming to the third word is froyo. What is the word? The word is known as or pronounced as froyo. What is the meaning? Frozen. Kaun achwa mane? Frozen. Right. Now we will, what we will do? So what is the meaning of the word? Froyo, the meaning is frozen. What we will do? Now we will make a sentence. Ita ko generally hame kaun kuhu? Frozen. Yaro, aau gute meaning achi. A frozen desert made up of yogurt. Yogurt माने कौन छुआ माने दही. आउ थरे कहू छी frozen froyo रो माने कौन जोटा में frozen कहू छु सेटा को हम replace करी की froyo कहिबु ताने सेटा सुनिया को भी मध्ये भल लागिबो. एंड इट इज द अपडेटेड वर्जन ऑफ frozen. छुआ माने तो मोबाइल यूज करो. मोबाइल रे कौन हुए सॉफ्टवेयर अपडेट आसे कौन पाई आसे नुआ नुआ फीचर्स आसे ता देरे सेट पाई तुम्हें फोन टाको अपडेट करू छो. सेम हैपेंस विद द वर्ड्स. Same happens with the words. You update the words with the new version. So the old version was frozen and the new version is known as froyo. So what is the meaning? The meaning of froyo is a frozen dessert made up of yogurt. Dahi ru bana heithiba gote frozen mitha taku ame froyo boli kahuchu. Sentence kona? On a hot day, you can
call me up for a proyo anytime. कौन लिखिली? मुँ लिखिली on a hot day, गुटे गरम ग्रीष्म काल रे तू मते केते बेले भी डाकी पारु फ्रोजो खाया पई, केते बेले भी मते डाकी पारु फ्रोयो खाया पई। फ्रोयो रो माने कौन? द मीनिंग ऑफ फ्रोयो इज अ फ्रोजन डेजर्ट व्हिच इज मेड अप ऑफ योगर्ट, मींस दही रो बना है थिबा गुटे फ्रोजन कौन? गुटे फ्रोजन मीठा, राइट? ओके, तो व्हाट इज द एग्जांपल? आई रोट द एग्जांपल दैट इज on a hot day you can call me up for a froyo anytime. What I wrote, on a hot day gote garam din re je kodosi din re tu mate kete bele bi phone kariki daki dei paru gote froyo khaiba pai. Hopefully eta bujhela. Coming to the fourth sentence, the fourth word that is known as stain, stan. Thik achi, what is the meaning? To idolize love something obsessively or a great fan of something or someone. Acha, so what is up? Just a second students, I need to just close the door. The door is opened. Okay, I'm back students. So see what I wrote, the next word, that is stan, right? S-T-A-N, stan. Pronounce, what is, how it is pronounced? Stan, S-T-A-N, stan, right? So what is the meaning? To idolize, love something obsessively, or a great fan of something or someone. You are what? Idolizing love. Sorry, you are idolizing or loving. माने तुम्हें जोन को inspiration जेड़ा मैं कहूँ चु, same kind of thing. तुम्हें inspired कहीं की ही तो जोन को पकड़ो. Because somewhat तुम्हें हृदय रूप तक बहुत लगाई था. ता मुँह डा तारो dance style ता की तारो गीतों का इवा style ता. For example, I stain over Shreya Ghoshal. I stain over Shreya Ghoshal. मतलब Shreya Ghoshal रो गीतों बहुत बहुत लगे. Shreya Ghoshal जगह रे good dancer भी है परे. किए भी है पारे, राइट? तो स्टेन रो माने कौन? टू आइडलाइज और लव समथिंग ऑब्सेसिवली, माने सब बेले माने जमति मते लागे सब बेले मु ताकु ही भल पाउची, राइट? ता गीत मते बहुत पसंद, ता एक्टिंग मते बहुत पसंद, इट कैन बी एनीथिंग. ठीक अछि, खाइबा जिंस, शी स्टेन्स ओवर पिज्जा, शी स्टेन्स ओवर गुपचुप, राइट? शी स्टेन्स ओवर चाट, ताकु माने पागलों को भले से भल पाए गुपचुप. जियो माने तुम जानि थिबो आमे केई भले गुपचुप को भल पाऊ, राइट? तो सेम जिन सोईटा हैला कौन कौन कहली मु स्टेन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ स्टेन? टू आइडलाइज और लव समथिंग ऑब्सेसिवली और अ ग्रेट फैन ऑफ समथिंग और समवन. इट कैन बी अ पर्सन और इट कैन बी अ थिंग लाइक अ ईटेबल ऑब्जेक्ट लाइक खाइबा जिनस या तो फिर कोनोसी पर्सन एनिमल भी है पारे. इट कैन बी एनीथिंग, राइट? सो व्हाट इज द सेंटेंस वी विल यूज? Oh my God, I stain over these clothes. Jenny hochi ta sango. Kono gute sango ta aro sango ta kouchi, aro sango ta na hochi Jenny. Thik achi, kon kouchi? Oh my God, I stain over these clothes, Jenny. से कौन करूँ ची? से explain करूँ ची? जिस Jenny मौते एक clothes गुड़ा एक dress गुड़ा बहुत पसंद, right? बहुत पसंद, obsessively गुड़ा जिनसा मौते पसंद. The meaning is stain. What is the word? The word is stain, right? So what is the example? Oh my God, I stain over these clothes, Jenny. मैं मुँह टा को देखो, मैं expression टा को देखो, मैं कैम्प्टी को उची.
Oh my God, I stain over these clothes, Jenny. माने मुझे ये ड्रेस गुड़ा बहुत पसंद, right? I hope these two things are correct and you have understood. I'm repeating it again. What is the meaning of froyo? Froyo is the new version of the word which we call as frozen. चो मैंने तुम्हें मोबाइल अपडेट करूँ चो? Why you update the mobile? No sir, which headphone? Sorry students. Okay, so now coming to the class. See what is the third number? Froyo. I was telling is frozen. A frozen dessert made up of yogurt. What is the example? On a hot day, you can call me up for a froyo anytime. Right? What was the second word? The second word was. Stain. What was the word? Stain. What was the meaning? To idolize or love something obsessively, or a great fan of something or someone. What is the sentence we used? The sentence we used was, oh my God, I stain over these clothes, Jenny. ठीक अच्छे? Hopefully दीटे तुम्हें बुझी जो. आमे next को आगो को जीबा. 5 number word उपरे. पांच नंबर वर्ड टा होची तमरो hangry. What is the word hangry? How it is pronounced? It is pronounced as hangry. It is the new version of the word which is known as hungry. आमे हंगरी को ही था हंगरी माने भूको लगी बा यस और नो दिस इज द न्यू वर्ड विच हैज बीन डिराइव्ड फ्रॉम द वर्ड हंगरी बट दिस स्पेलिंग इज दिस वर्ड स्पेलिंग इज hangry इट इज डिराइव्ड फ्रॉम द वर्ड हंगरी व्हाट इज द मीनिंग ऑफ हंगरी भूको लगी बा हंगरी रो माने कोनो हंगरी रो माने कोनो बैड टेंपर्ड or bad tempered or irritated as a result of hunger kon kahili bad tempered or irritated as a result of hunger माने हंगरी इज दैट स्टेट व्हेन अ पर्सन इज हंगरी फॉर द लास्ट 4 to 5 आवर्स असे पूरा विरक्त हो जाय छी पूरा माने भोकरो जे विरक्तिटा असे माने आमे कोना पेट में चूहे दौड़ रहे हैं ता माने कोन वी आर हंगरी सिंस लास्ट 3 to 4 आवर्स हंगरी रो माने होची भोको लागिबा हंगरी रो माने होची अ स्टेट वेयर यू गेट वेरी टेंपर्ड एंड इरिटेटेड ड्यू टू हंगर since last many hours theek hai la bujhe la now what will be the sentence we use I haven't eaten anything since breakfast so so I am hungry please do not annoy me right What is the sentence I used? I haven't eaten anything since breakfast, so I'm hungry. Please do not annoy me. I haven't eaten anything since breakfast.
So I am hungry. Please do not annoy me. Mu jolkhya khai sarla porathu ejai kichhi khai nahi. Mu hungry achi tenu kariki motte rogga nahi. Got my point? Clear? Coming to the next word. What is the next word? The next word is bring. Sorry. Okay, so what was the word? The word was bing watch. Bing watch. B-I-N-G-E-W-A-T-C-H. Bing watch. Bing watch. Watch, yara mane kono? Dekhiba multiple episodes of a television program or series. Chho amane tumhe Netflix dekhucho? Obviously Netflix देखुछो तापरे आउरी वू टैप अछि केते तमे दुनिया प्रकार तमे जति के सब टीवी सीरीज अछि से ओडा निहाते तमे देखुथबो. So the word is known as bing watch and the meaning is to watch multiple episodes of a television program or a series. जदि continuously तमे 10टा सीरीज रो सॉरी गोटे प्रोग्राम रो 10टा सीरीज माने 10टा एपिसोड जेटा को आमे कहुछु सेटा तमे जदि देखि दबो ताने सेटा को आमे कोन बोली कहिबा बिंग वॉच. व्हाट इज द वर्ड बिंग वॉच. व्हाट इज द मीनिंग टू वॉच मल्टीपल एपिसोड्स ऑफ अ टेलीविजन प्रोग्राम और अ सीरीज. फॉर एग्जांपल नेटफ्लिक्स तापर आउरी बहुत बेस्ट एग्जांपल इज नेटफ्लिक्स. ठीक अछि. नाउ व्हाट विल बी द सेंटेंस व्हिच वी यूज. राइट. व्हाट विल बी द सेंटेंस वी यूज. I spent the entire weekend bing watching the series Billionaire with my roommate. Got the point? So what was my word? My word was bing watch. What was its meaning? The meaning was watching multiple episodes of a television program or series. So what is the example? I spent the entire weekend bing watching the series billionaire. Billionaire gote series ro na gote episode ro na tumi billionaire jagare tomaro favorite je konosi series ro na tumi likhi paro jouta bi tumko pasand. Thik achi. Billionaire with my roommate. I spent the entire weekend bing watching the series billionaire with my roommate. Once again, I spent the entire weekend bing watching the series billionaire with my roommate. Bujhela. Coming to the seventh number word.
Seventh number word is glamping. Okay, so what is the meaning? What is this new word which ma'am wrote? The new word which I wrote, that is known as glamping. G-L-A-M-P-I-N-G. What is the word? G-L-A-M-P-I-N-G. It is pronounced as glamping. Glamping. What is the meaning? Camping with all the modern facilities. Camping with all the modern facilities. Glamping ro mane kon chhaman tumhe camping kariya ku jao camping kariya ko hele tumhe kon jo tu tumar spot sethi ki pahunchi jao pahunchi sala par tumhe camping kariya ku chale jao se jagare but glamping ro mane houchi camping with all the modern facilities camping kariya ku jao tapar nijero tambu tumhe nije sajadi tha but ete jodi already tambu tuma spot re tonga heithibo khaiwa byabostha already kara heithibo jo loko mane ऑलरेडी इन्वॉल्व थिबे तमे गो बाइक ते नै जाय परथु से जागा को तपर सेठी सब स्काई ड्राइविंग तपर स्कूबा ड्राइविंग तमे जे जे सब जाबतिय जिंस जदी कैंपिंग करबा को जाउचो नुआ मॉडर्न फैसिलिटीज को इंक्लूड करकी जेमति की बाइक नै की जिबा किंबा बेसिकली बाइक नै की जान तमे चली चली लोक माने कैंपिंग करिया को जानती गोडे जागा रे फायर लगांती राती रे से फायर पाखर तुम्हें बारबिक्यू करि परिबो बारबिक्यूटा हुए नहीं जनरली बट जदि करि परिबो माने एतिक मन रखो गुटे छोटियाटा विराट आकारर पिकनिक 4-5 दिन पई किंतु ताधेरे सब मॉडर्न फैसिलिटी मु यूज करबी मु डीजे नै कि जेबी डीजे तो नै कि जानती पिकनिक रे डीजे नै कि जेबी मु बारबिक्यू करिया पई सब जिंस नै कि जेबी कैंप करिया पई मुडे भलो जिंस नै कि जेबी मु बाइक भी मु नै कि जेबी कैंपिंग करिया पई ठीक अछि सो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ ग्लैम्पिंग कैंपिंग विथ ऑल द मॉडर्न फैसिलिटीज कौन सेंटेंस हमें यूज करिबा आई एम बोर्ड ऑफ गोइंग कैंपिंग इफ इट्स ग्लैम्पिंग आई विल definitely go gute sangote sorry chho mane mu koichu mude cursive lekhe sete mu daki douchi tumku jodi dekhia ko bhi problem houchi tane mu kahi douchi kana chapi ki lekhile ha dekha jauchi au thik achi next time mu chapi ki lekhibi kana motte bhi laguchi chapi ki lekhile kon houchi chho mane janchu to pocha pai bahut problem houchi ho eta mu overwriting karuni mu padhi douchi to mane tike mo sangre कोप अप करो ठीक है कोऑपरेट करो ठीक अछि तो मु कोन लिखिले हम वर्ड थिला कैंप ग्लैम्पिंग जी एल ए एम पी आई एन जी तर माने कोन कैंपिंग करिबा विथ ऑल द मॉडर्न फैसिलिटीज कैंपिंग करिया को जिबा कि तारे सब मॉडर्न फैसिलिटीज थिबो सेंटेंस हमें कोन यूज करलु आई एम बोर्ड ऑफ गोइंग कैंपिंग इफ इट्स ग्लैम्पिंग आई विल डेफिनेटली गो मु कैंपिंग जाऊ जाऊ बोर हे गोलिनी जदी ग्लैम्पिंग जिबा ताहाले मु निहाती जिबी आई एम बोर्ड ऑफ माउथरे लिखि दउ छी बेटर आई एम बोर्ड ऑफ गोइंग कैंपिंग इफ इट्स ग्लैम्पिंग I will definitely go. ठीक अछि I'm bored of going camping. If it's glamping, I will definitely go. Hopefully बुझियला Coming to the eighth number sentence देखो छुआ माने eighth number word.
staycation. Staycation रो माने कौन हो? A holiday spent on one's own country or state or district rather going to a foreign land or place. अच्छा तो स्टेकेशन रो माने कौन छुआ मैंने वेकेशन सुनी थी बस वेकेशन रो वेकेशन सुनी थी समर वेकेशन विंटर वेकेशन सेम जिनस तारो अपडेटेड वर्जन जेडा को आमे स्टेकेशन बोली सॉरी स्टेकेशन बोली कहूछु वेकेशन तारो अपडेटेड वर्जन स्टेकेशन Staycation, staycation. What is the meaning? A holiday spent on one's own country, state or district, rather going to a foreign land. So, हमने जितने वाले भी हमें mind रहे vacation को था ऐसे हमें भाभू बाहर को घूम दीजिएगा. But staycation रो माने हो ची, तो हमें निजो district रे किंबा निजो state रे किंबा निजो country रे कोटे गुटे वेकेशन रे जीवा स्टेकेशन रे जीवा रादर देन गोइंग टू अ फॉरेन लैंड ठीक अछि मु प्लान करू छी मु ऑस्ट्रेलिया जीबी दैट इज अ वेकेशन आई एम प्लानिंग टू गो टू मनाली दैट इज अ वेकेशन और यू कैन कॉल इट एज अ न्यू अपडेटेड वर्जन नोन एज स्टेकेशन राइट सो व्हाट इज द एग्जांपल वी विल यूज I like to stay indoors, but last Sunday, everyone was astonished. Astonished माने आश्चर्य है जीवा surprise है जीवा. When I went for staycation, कौन लिखिली मु? I like to stay indoors. मत्ते घर भीतर रहिया को भल लागे. But last रविवार समस्ते आश्चर्य है गले जत्ते बड़े मु staycation रे जाई थीली. मत्ते घरे रहिया को ही भल लागे. बट लास्ट संडे जेते बेले मु कोन समस्त लास्ट संडे समस्त आश्चर्य हो गले काहे कि ना मु गुटे स्टेकेशन रे जाईथिली आई लाइक टू स्टे इनडोर्स बट लास्ट संडे एवरीवन वाज एस्टोनिश्ड व्हेन आई वेंट फॉर अ स्टेकेशन एस्टोनिश्ड रो माने कोन सरप्राइज हे जीवा सो लिभे दउची स्टेकेशन वेकेशन रो अपडेटेड वर्जन कोटी की हॉलिडे रे जिबा निजो कंट्री किंबा स्टेट किंबा डिस्ट्रिक्ट भीतर रादर देन फॉरेन लैंड को जिबा अपेक्षा नाइन्थ नंबर सेकंड लास्ट वर्ड दैट इज साइड आई कौन लिखिली साइड आई
हमरो नेक्स्ट वर्ड होचे कोन साइड आई साइड आई माने साइड आई माने कोन देखो मु कैमरा पाकु आसीली माने एमती साइड करकी देखिबा माने एमती आखीटा को एपटे अनने की देखिबा आ जो एक्सप्रेशन ता दबा सेटा होचे ना माने ए जिंसोटा मते भल लागुनी एमती साइड आई करकी देखिबा आ मुड एमती बने दबा जेमती की सामना वाला को जणा पड़िबो जे ए जिंसोटा मते भल लागुनी एटा ना ड्रेस किने को जाउथुबो मां को संगे जाउथुबो बापा भी जाउथुबे बापा गोटे ड्रेस पसंद करथिबे तमकु सेटा पसंद आसनथुबो त तमे कोन करबो हल्का करके मां को इशाराटा कर दबो जे ना ए ड्रेस ता पसंद लागुनी मम्मी मु नेबी नाही केमती करबो आखिटा कुणे की करबो हां कि नाही सेही जिंसटा को हमे साइड आई बोली कहउछु एंड द मीनिंग इज अ बिग लॉन्ग आई एक्सप्रेसिंग डिसअप्रूवले सॉरी डिसअप्रूवल गोटे लॉन्ग साइड करके आखि बाटे देखिबा चाहिबा एंड दैट चाहिबा से चाहिबाटा डिसअप्रूवले सॉरी डिसअप्रूवल म प्रोनाउंसिएशन त मोर होनी डिसअप्रूवल को माने ना को इंडिकेट करू छी अ साइड लॉन्ग आई अप्रूविंग डिसअप्रूवल और शोइंग और एक्सप्रेशन डिसअप्रूवल ना कौन लिखली शी वाज यानिंग इन पब्लिक सो शीला गिव अ साइड आई क्लास मजरे पर बड़ पटरे आ करू छी मु निजे टीचर है के एडा कोन भलो जदि मते हाई मारिबार अछि पटरे हाथ रखी कि समस्त कोंती पब्लिकली तुम जदि धर कोडी गुडे जाई छ ठीक अछि बड बड फाइव स्टार होटल को जाई छ ठीक अछि सेठी पब्लिकली तुम एमति करबो केमति लागिबो बहुत ही इंसल्टिंग फील हबो सेम जिंस होई छि कोन है छि यानिंग माने पब्लिकली हाई मारिबा यानिंग माने हाई मारिबा ठीक अछि शी वाज यानिंग इन पब्लिक सो शीला गेव अ साइड आई से पब्लिक रे कोन हाई मारुथुला सेति पाई शीला कोन कला एमति साइड बटे उठे अनने की यार किछि हे परिबनि किछि भी हे परिबनि एमति उठे डिसअप्रूवल दे देला कि तू जहां भी करू छोटा ठीक करू पब्लिक रे तते हाई मारबा कथा नै हो जदि भी हाई मारिबु पटरे हाथ रखि के हाई माने हाई मारि ओके सो आई होप बुझियला साइड आई रो माने होउछि साइड लॉन्ग आई एक्सप्रेसिंग डिसअप्रूवल डिसअप्रूवल और अ नो She was yawning in public, so Sheila gave a side eye. Coming to the 10th and the last number word, that is to chillax. Kona to chillax. Eta new version ko word ra relax ra. Relax ko ame chillax madhya koi paribu. To chillax, please chill. Have a chill pill. Ame ko ki nahi, to please relax hai ja. Ta mane kona relax hoba. ठीक अछि त सेंटेंस हमें कोन यूज कर परबा हे जस्ट डू नॉट पैनिक सॉरी हे जस्ट चिलैक्स इट्स जस्ट अ हॉरर मूवी राइट कोन कहली रिलैक्स रो न्यू वर्जन हमें कोन कहिबो चिलैक्स ठीक अछि रिलैक्स चिलैक्स जस्ट चिल हमें कहू ना जस्ट चिल चिल चिलैक्स सेम जिंस ठीक अछि द न्यू वर्जन ऑफ रिलैक्स इज नोन एज चिलैक्स दैट इज रिलैक्स माने तू ठीक आराम से ओके तो सेंटेंस हमें कोन यूज करलु हे चिलैक्स इट्स जस्ट अ हॉरर मूवी हे रिलैक्स अरे तू आराम से जस्ट गोटे भूत मूवी थिला तू एत्ते काई डरुछु तोते काई लागुछ भूत आसीबो हे तू आराम से यार एटा जस्ट गोटे रिलैक्स एटा जस्ट गोटे चिलैक्स एटा जस्ट गोटे चिल एटा गोटे हॉरर मूवी होपफुली ए 10टा न्यू वर्ड्स जहा भितरु समवेयर वर्ड्स वेयर लाइक द सब्स्टिट्यूट और द न्यू वर्जन जोटा मे कहू छु जोटा के हम यूज कर पारिबु व्हाइल स्पीकिंग रिमेंबर ओनली व्हाइल स्पीकिंग ओनली व्हाइल स्पीक आज जो 10टा वर्ड मु कहिली That is only used when you speak. Okay, जेते बेले तुम्हें कथा होउचो. Only used while speaking, while writing you use the original version. That will be better. But when you speak, it is important that you do something new, new creativity, innovation. हमको करी बार अच्छी. तो while speaking, we can replace these words by using this new version of words. Okay, hopefully
आज का क्लास तुम पे बेनिफिशियल है, आई होप दिस क्लास वाज बेनिफिशियल फॉर यू। तुम तो जान छु मो बेस्ट टाइम नी है नी, अध घंटे 45 मिनट रे मोर क्लास सरी जाए, बेसी बोर करे नी, एंटरटेन करे को चेष्टा करे, मजा करे कि बुझेबे को चेष्टा करे। ओके सो दिस इज द थिंग एंड आई होप दिस क्लास इज बेनिफिशियल फॉर यू। इन द नेक्स्ट क्लास वी विल बी अगेन, आई विल बी अगेन कमिंग विद समथिंग न्यू। मेक श्योर दैट इफ यू आर हैविंग एनी डाउट विद द वीडियो, आस्क द रिकॉर्डेड वर्जन टू द इन दैट व्हाट्सएप नंबर। जो तुमको रिकॉर्डेड वर्जन जाऊनी, तुम चाहो एक क्लास रिकॉर्डेड वर्जन तुम्हें ग्रुप रे मेंशन करो जे मैडम इंदिरा मैडम रो ए क्लास टा दरकार अछि तो हमकु पठांतु, दे विल सेंड यू द लिंक। ओके सो साइनिंग ऑफ, आई होप दिस क्लास वाज लाइक बेनिफिशियल फॉर यू। प्रैक्टिस प्रैक्टिस स्पीकिंग, यूज दिस न्यू वर्ड्स एंड स्टार्ट स्पीकिंग अमंग योर फ्रेंड्स, इट विल बी वेरी गुड फॉर यू। ओके बाय, टेक केयर।